जी बिस्मिल्लाह, ये एचपी का लैपटॉप है, एचपी एलाइटबुक 820 G2 मॉडल नंबर है इसका। इसको प्रॉब्लम ये आ रही है कि इसका मदरबोर्ड जो है ना वो ब्लास्ट हो गया हुआ है, तो इसका मदरबोर्ड जो है ना आज हम रिप्लेस करेंगे। इसको ओपन करेंगे और इसका मदरबोर्ड जो है ना वो हम रिप्लेस करके तो दूसरा मदरबोर्ड डालेंगे। तो ये मदरबोर्ड हमारे सामने आया है, यानी कि यूज़ में ये हमारे पास मदरबोर्ड पड़ा हुआ है। तो ये मदरबोर्ड इसके अंदर आज जो है ना हम फिटिंग करेंगे। ये वाला मदरबोर्ड निकाल लेंगे, कंप्लीट फिटिंग इसका जो है ना वो डिसअसेंबलिंग करेंगे। तो फिर इसकी मुकम्मल फिटिंग वगैरह करके विंडो वगैरह रन करके फिर इंशाल्लाह आपको चेक करवाते हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले इसको ओपन करेंगे, ये बैक से इसके कवर वगैरह स्क्रीन वगैरह इसके टोटल ओपन होंगे। ओपन करके तो फिर इंशाल्लाह इसको जो है ना वो मदरबोर्ड इसका रिप्लेस करेंगे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं, इसका मदरबोर्ड रिप्लेस कर लेते हैं।